بسم الله الرحمن الرحيم. We'll start with exercises. So start it. تمارين exercises. أجب عن الأسئلة الآتية. Answer the following questions. لما تأخر الطلاب لما تأخر الطلاب what were the the students late? Why were the students late? Okay. Because the restaurant opened late. Okay. So لأن المطعم فتح متأخرا. Correct. في أي ساعة يفتح في أي ساعة يفتح المطعم مطعمو کیونکہ یہ نائب الفاعل ہے نا في أي ساعة يفتح المطعم كل يوم ومتى فتح اليوم when does the restaurant open every day and when did it open يوم is today so it was opened at 6 o'clock okay futihal matamu kulli yawmin yuftahul matamu kulla yawmin yuftahul matamu kulla yawmin fi saati sadisati aur ala saat sadisa bhi keh sakte hain theek hai متى يفتح كل يوم and when does it open every day متى فتح when did it open today yeah. okay when did it open today was it opens at 5:45 at 6 o'clock khula okay so the first one would be يفتح الساعة السادسة الى ربع اور جو ہے اب جو ہے فتح سات سادسات اليوم ٹھیک ہے فتح اليوم سات سادسات ٹھیک ہو گیا جو سے بھی کہہ سکتے ہیں نا آئی تھنک یوم یعنی کہ حرف جر لگانے کی ضرورت نہیں ہے اتنا بس تو اسے اعراب چینج ہو جاتی ہے مرضی آ گیا آپ کی في أي شهر ولد النبي صلى الله عليه وسلم in which month was the Prophet صلى الله عليه وسلم born ولد النبي صلى الله عليه وسلم في شهر ربيع الأول so the Prophet صلى الله عليه وسلم was born in ربيع الأول Okay. في أي عام ولد النبي صلى الله عليه وسلم in which year is the Prophet صلى الله عليه وسلم born 570 okay, 570 ولد النبي صلى الله عليه وسلم عام سبعين so that will be 70 وخمسمائة سبعين وخمسمائة تن okay للميلاد so في أي عام ولد ہے نا ولد ہے ٹھیک ہے ولد صحیح ہے next is في أي عام ولدت okay so he's asking you anta ulitta anta in which year were you born so that will be so
Okay. 80, right? So, Samanina, wa tis'amiyatin wa alfin. Okay, ولدت عام ولدت عام ولدت عام ثمانين ठीक है, وتسعمائة تسعمائة ठीक है, وألف للميلاد. ठीक हो गया. أين قتل قتيلة قتل أين قتل عمر رضي الله عنه عنه. So where was Umar radiallahu anhu killed? So he was killed Masjid an-Nabawi. Qutila Umar radiallahu anhu fil Masjid an-Nabawi. Correct. Okay. Next. Ayyu suratin takrau fi kulli rak'ati. Takrau का मतलब होता है आप पढ़ते हैं, हम अगर करें टुकराऊ. एक कौन है टुकराऊ. अच्छा, पढ़ा जाता है. ओके, टुकराऊ यह ठीक है. अय्यु सूरतिन टुकराऊ फी कुल्ली रकातिन. Which surah is read in every rak'ah? Tukra'u suratul fatihati fi kulli rak'atin. Theek hai. So surah fatiha is read in every rak'ah. Manil ladhi surika kitabihi. Kitabuhu, naibul fa'il hai. Okay. Manil ladhi surika kitabuhu. Whose book was stolen? Okay, ये था ग्रीक्स का था. ठीक है, कोई भी. Okay, so whose book was stolen was Idris. सूर्य का किताबु right? किताबी. हुआ इदरीस, बस हुआ इदरीस. वो इदरीस है, नहीं जिसकी किताब चोरी हुई है वो इदरीस है. और यूं भी कह सकते हैं अल्लजी सूरी का किताब हुआ इदरीस. द पर्सन हुज बुक वाज स्टोलन वाज इदरीस और ही इज इदरीस. तामिल अम्सिलतिल आतियता. अम्सिलतल आतियता. तामिल अम्सिलतल आतियता लिल फैली للفعل المبني للمجهول وأين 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 نائب الفاعل في كل واحد منها. Okay. تعمل bring observe. Okay. Observe the following examples. مبنی للمجهول. ان فعل مبنی مجهول. ان فعل مبنی مجهول. وعین. And point out. Indicate. And indicate نائب الفاعل. نائب الفاعل. In each one of them. Huh? Okay, correct. Buniyal Islamu ala khamsin. The pillars of Islam
Islam is on five pillars, huh? ओके इस्लाम की बुनियाद बनाई गई है पांच पिलर्स पर. ठीक है The foundation of Islam is on five pillars. ठीक है. Foundation of Islam is on five pillars. Shahadati, an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abdu Muhammadan Rasulullah. Wa iqam as-salati wa ita az-zakati wal hajj wa sawmi ramadan. Okay, so it's one is shahada, which is, ha, an ka matlab hai shahada, which is, ha, ye shahada ka matlab hota hai शहादत देना, गवाही देना, टेस्टिफाई करना. हाँ, अन का मैं पूछ रहा हूँ. अन का मतलब है डैट. दैट इज ओके. टेस्टिफाइंग डैट. अच्छा, देयर इज नो डायटी डेटी अदर देन अल्लाह सुभान व तआला एंड वन एंड दैट Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger, is Allah's messenger. Next, waqam is salah and establish prayer. Establishing prayer, okay. Establishing prayer. Wa ita is zakah and giving in charity. Zakah. And then one hajji and hajj and fasting in Ramadan. अगर आप इसको exactly translate करें, सोमी रमजान रमजान का होगा तो फिर के जो just Ramadan fasting, right? Yes, fasting of Ramadan. ये मुजाफ वैसे बन सकता है. लेकिन यहाँ पे वो मुजाफ के साथ दूसरा हमने इसलिए कल कही है उसकी वजह से. तो इसको यूँ कह सकते रमजान फास्ट भी कह सकते हैं आप, कोई मसला नहीं है. ओके. कुतिला अली रज़ी अल्लाह अन्हु बिल कूफती. ओके, सो अली रज़ी अल्लाह अन्हु वाज किल्ड इन कूफा. ठीक है. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تفتح المكتبة يوم الجمعة. So Makkah got victory. मकतबा के दो मतलब होते हैं, एक होता है लाइब्रेरी और दूसरा मतलब होता है बुक शॉप. बुक शॉप इज नॉट ओपन ऑन फ्राइडे. जुमे के दिन लाइब्रेरी या किताबों की दुकान नहीं खुलती. ऑन फ्राइडे द लाइब्रेरी डजंट ओपन. This pen was found under the table. Under the desk table. Okay. आपके पीछे कोई फैन तो नहीं चल रहा या कोई और मशीन वगैरह चल रही है? हाँ, फैन चल रहा है. उसको गर्मी है, लगती है. चलो. So, फर्ज करो अगर दिस पेन वुजिदा बाय मी बी, यानी आप कहना चाहते हैं कि मुझे मिला पेन, ये कहना चाहते हैं? हाँ, नहीं, अब मेरा ये सवाल है कि दिस पेन वाज फाउंड अंडर द टेबल. ऑब्वियसली दिस पेन वाज फाउंड बाय मी अंडर द टेबल नहीं आ सकता, अरबी में नहीं है. नहीं, अगर
मुझे पेन मिला वो पॉसिबल है, आई फाउंड दिस पेन वो पॉसिबल है, नहीं फिर होगा वजतु, आई फाउंड वजतु हाजल कलमा मा तहतबी नाइबुल फाइल में जो है वो जो मरफू हो जाता है, कलमु हो गया. मंसूब तुख्ताउ यदु सारखी, तुख्ताउ इज काट किया जाता है. आई कट. ओके नहीं मैं नहीं काटता, बस काट दिया जाता है, मम्मी नहीं पढ़ता कौन काटते हैं, यहाँ पे कहा जा रहा है कि काट दिया जाता है. ओके द थीव्स हैंड इज कट. करेक्ट. सारी इज थीफ. ओके थीव्स हैंड इज कट. ला युस्मा उल अजानु फी बैतुना बैतीना. So the azan is not in our house. Azan is not heard in our house. Okay. Yujidu an yuktabal unwanu bakhatin bikhatin wazihin yajibu bikhatin wazihin. यजीबू का मतलब होता है लाजमी, उनवान का मतलब होता है एड्रेस. एड्रेस. अच्छा एड्रेस. एड्रेस मस्ट बी रिटन. युक्तबा का मतलब होता है रिटन. अब हमें नहीं पता किसने लिखना है, बस हमें पता है कि लिखना है. और यजीब का मतलब कंपलसरी. कंपलसरी लाजमी है. द एड्रेस मस्ट बी रिटन इन क्लियर राइटिंग. द एड्रेस ओके क्लियर. क्लियर राइटिंग. वाज़े का मतलब होता है क्लियर और खत का मतलब है राइटिंग. राइटिंग है लेटर. लेटर का जिक्र नहीं है. उनवान का मतलब होता है एड्रेस. खत का मतलब है राइटिंग. वाजे का मतलब होता है क्लियर. द एड्रेस मस्ट बी रिटन इन क्लियर राइटिंग. ओके द एड्रेस मस्ट बी रिटन इन क्लियर राइटिंग. ओके खुबिज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा इब्नु सलासिन वसित्तीन सनतन. ठीक है जी. पहले इसका देखें, खुबिज़ का मतलब पता है क्या होता है? ब्रेड. खुबिज़ का मतलब होता है रूह कब्ज़ कर लेना. रूह. अच्छा वो क्या है? ब्रेड भी वो है ना खुब्ज़. वो खुब्ज़ होता है, खास होता है. अच्छा खास है ये. खाबाज़ा होता है. स्पेलिंग डिफरेंट है उसकी. तो यहाँ पे और लफ्ज़ है खुबिज़ा रूह कब्ज़ कर ली गई. अब हमें नहीं पता इसमें फिर मजूर हमने इसने लगाया कि नहीं पता किसने की. तो हमने यूँ कहा है कि कुबिज़ा रूह कब्ज़ कर ली गई. ओके रूह कब्ज़ कर ली गई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. एक शब्द है इबन. यहाँ पे इबन का क्या मतलब होगा? इब्न सलासिन. इंग्लिश में कहते हैं ना हम के आई एम 30 इयर्स ओल्ड, आई एम 5 इयर्स ओल्ड, आई एम 70 years old, I am 10 years old. तो जो old है ना उसके लिए हम अरबी में इस्तेमाल करते हैं इबन. अच्छा ये old है. ये बूढ़ा वाला old नहीं है, ये वैसे जो हम इंग्लिश में इस्तेमाल करते हैं ना, I am 5 years old, कि मैं 5 साल का हूँ. अच्छा. उस वो लफ्ज old के लिए हम इबन इस्तेमाल करते हैं. So, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूह वाज टेकन व्हेन ही वाज 63 years old. ठीक है. नेक्स्ट तामिल मायली फिल द फॉलोइंग. ओके ऑब्जर्व व्हाट इज बिलो. ऑब्जर्व व्हाट इज बिलो. ओके
جلس الطالب the student sat هنا الطالب فاعل so طالب is the فاعل الفاعل يتخدمه فعل مبني لل पिछले सवाल में एक चीज हमने छोड़ दी, उसने हमसे कहा था कि अयिन नायब अलफाइली के इंडिकेट करो, पॉइंट आउट द नायब अलफाइल, वो हमने किया ही नहीं है. वैसे मिशन आप बस जल्दी से वो लाज बता दें हर जुमले में कि नायब अलफाइल कौन सा है. ओके सो अनबी बुनियल इस्लाम अल इस्लाम इज नायब अलफाइल अल इस्लाम इज नायब अलफाइल आगे नेक्स्ट नेक्स्ट वन द सेकंड वन यस सेकंड वन अलीयुन इज द नायब अलफाइल फाइल ओके In the next one, Maktabatu. ठीक है. Next, Khalamu. ठीक है. Next, तो Yadu. ठीक है. Al Azana. Azanu. ठीक है. Il Anwanu. Anwanu. Unwan address. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے نیکسٹ الفاعل يتقدمه يتقدمه فعل مبنی للمعلوم अच्छा एक मिनट रुकें, आप लोगों के पास अभी बाद में टाइम होगा क्योंकि आज दूसरा काम भी लाजमी करना है इंशाल्लाह. सभी कर सकते हैं कुछ, क्या करना है. अभी कितना टाइम है आपके पास? मेरी शायद 8:30 बजे. 8:30 बजे अभी क्या टाइम हुआ है? 8:05 हुए हैं तो और 20 मिनट है मेरे पास. मेरे ख्याल में दूसरा काम पहले करना है. ये तो डायलॉग है और ये कि सूरह फातिहा आपने तो कर ली थी, मिसन आप भी रह दी थी. मिसन आप सूरह फातिहा का लफ्ज बाय लफ्ज मतलब बताना है. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم in the name of Allah the most beneficent and the most merciful alhamdu all praise lillah for Allah rabbil alamin The Lord of the Lord of all the worlds. ठीक है. Rahman, the most beneficent, Ar-Rahim, and the most merciful. Maliki is King. Yawmiddin of the Day of Judgment. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka is only you we worship and only you we seek help. ठीक है. Ihdina guide us taqim on the straight path. Sirat al-lazina path of those anamta which you favored alayhim upon them. Ghairil maghzubi not those on whom maghzub your wrath was who had your wrath alayhim who had your wrath upon them alayhim walazzalin and not of those who got astray theek hai ji aage hai surah bakra bismillah karte hain isko yahi se shuru kar dete hain behtareen rahegi mere khayal mein ji acha mr mujahid sahab aap shuru karenge ya main karu aap kar lenge ise
सब पढ़ना ठीक है. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. इन द नेम ऑफ अल्लाह सुब्हान व तआला द मोस्ट मर्सीफुल एंड द मोस्ट बेनिफिशिएंट द मोस्ट मर्सीफुल अर रहमान द मोस्ट बेनिफिशिएंट एंड द मोस्ट मर्सीफुल. अलिफ लाम मीम ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Okay, so ذَلِكَ that الْكِتَابُ book the book or ذَلِكَ الْكِتَابُ that book لَا رَيْبَ with no doubt فِيهِ in it هُدًى is guidance لِلْمُتَّقِينَ for those who are pious who have taqwa. Taqeen. Ab aage taqeen ka matlab bhi agli ayat mein likha hua hai. Alladheena, those who yu'minuna bil ghaib, the belief in the unseen, wa yuqeemuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, and who those who establish prayer wa mimma razaqnahum and so spend which was given to them yunfiqun. Mimma kya hota hai? Wa mimma and humne bhi padha tha mimma ka matlab jo hai and out of which right? Use it from which out of, from which yeah. Acha mimma waise bana kin do lafzon se iska kuch pata hai? Min aur imma se. मिन और माँ से. मिन और माँ ठीक है. ठीक है मिन और माँ ने मिलकर बना दिया मिम्मा. फ्रॉम व्हाट? फ्रॉम व्हाट? रज़क़नाहुम. ओके फ्रॉम व्हाट? रज़क़नाहुम युन्फिकून. रज़क़नाहुम फ्रॉम व्हाट वाज प्रोवाइडेड. जो रज़क़ना ना से क्या मुराद है? नून फता अलिफ ना इज वी गिव देम. We have given them, ठीक है? रिज़क को इंग्लिश में क्या कहते हैं? किसको? रिज़क को प्रोविजन. प्रोविजन. प्रोविजन, ठीक है. From वैसे इसको लाइवलीहुड भी कह सकते हैं, यानी कि जो भी हमें पैसा या रिस्क जो भी मिलता है उसके लिए भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं. अच्छा, from which was given to them? The provision given to them. Yunfiqun, they spend, huh? They spend, ठीक है. Walladheena, and they and those yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Walladheena and they yu'minuna is believe. Bima unzila, what was revealed ilaika on them. Wama unzila. No. Bima ka kya matlab hai? Bima is with what. In what. Yahan bhi ka matlab hai in what. Unzila is we have revealed ilaika to you. Unzila sab majhul ki category mein hota hai वैसे. Was sent down, जिसको नाजिल किया गया. अब इसमें फाइल का जिक्र नहीं है, ठीक है. हम ये नहीं कहेंगे हमने नाजिल किया, बल्कि was sent down उतारा गया. फाइल का जिक्र नहीं है, ठीक है. तो बीमा का मतलब क्या है? In what? In what was sent down? Okay. ठीक है. In what was sent down? उसमें वो believe करते हैं जो उतारा गया. अच्छा, किसकी तरफ उतारा गया? इलेका. इलेका से क्या मुराद है? अपॉन यू. अपॉन यू. तो यू से कौन मुराद है बंदा? प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक हो गया. तो इसमें कहा जा रहा है कि वो बिलीव करते हैं उसमें जो उतारा गया आपकी तरफ, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उतारा गया. आगे वमा उनजिला एंड व्हाट वाज रिवील्ड send down, ठीक है. what was send down min qablik before you, ठीक है. min is from this tower aaya वैसे तो इसका हम तर्जुमा भी करें तो कोई मसला नहीं. ये जो min zaid है ये फालतू हर्फ जर होता है जिसको हम कहते हैं.
एयर आफ्टर, ठीक है, अगली जिंदगी आखिरत में, ठीक है. बी जो यहाँ पे ऑफ फॉर के लिए, फॉर इन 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 हेयर आफ्टर एंड इन द हेयर आफ्टर हुम यू किनून हुम इज दे आर सर्टन दे बिलीव, ठीक है, यकीन रखते हैं, कामिल यकीन. उलाइक अला हुदम मिन रब्बिहिम, उलाइक इज दोस अला अपॉन खुदा इज गाइडेंस मिन रब्बिहिम, सो दोस आर अपॉन द गाइडेंस फ्रॉम देयर रब, ठीक है, वो उलाइक हुमुल मुफ्लिहून एंड दे आर एंड इट इज दे इट इज it is those whom them whom al muflihun is who are successful who ulaika jo hai and they are whom those are theek hai whom al muflihun jo yahan pe hum zaya hai ke wo they complete isme bhi aa jayega those are the one who are successful acha those are ye wo log jo kamyab hai. ठीक हो गया, कोई सवाल? इसमें बस हमने ये सीखा है, एक किस्म के मुत्तकीन की डेफिनेशन सीखी है, कौन सी क्वालिटीज होनी चाहिए. नंबर एक, पहला गैब पर ईमान, अनसीन पर ईमान. नंबर दो, पांच नमाजें कायम करना जो फ़र्ज़ है. नंबर तीन, डोनेशंस, कि वो सदका खैरात करते हैं. तीन क्वालिटीज ये होगी. चौथी क्वालिटी है के बिलीव इन प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. पांचवी क्वालिटी है दूसरे अंबिया पर बिलीव. छठी क्वालिटी है आखरत पर यकीन. यानी कि छह क्वालिटीज़ जिस बंदे में होंगी वो मुत्तकी होगा. ठीक हो गया. तो अब आपका काम यह है कि एक तो इसका लफ्ज़ बाय लफ्ज़ मतलब आपने इसको तैयार करना है, याद करना है लफ्ज़ बाय लफ्ज़ मतलब. उसके बाद ये आयतें पांच पांच आपने याद करनी है, हिफ़्ज़ करनी है. मुझसे ज़्यादा आपको हिफ़्ज़ नहीं है जी, ये याद है. ये मिसना आपको जी, मुझे भी याद है फर्स्ट फर्स्ट. ठीक है, फिर इंशाल्लाह सुन लेंगे नेक्स्ट टाइम ही. तो बाकी ये है कि आप दोनों हम को ये भी कोशिश किया करेंगे जो जो पढ़े ना वो आप लोग आपस में उसका करें. मसाले तौर पर आप ये चीज़ें अमूमन होती हैं यार मुसलमान में होती हैं पहले से ही. तो आप दोनों बस बैठ के एक दूसरे को चेक कर लेना, डिस्कस कर लेना कि हम दोनों में ये छह क्वालिटीज़ मौजूद हैं कि नहीं है. तो एक दूसरे की बंदा हेल्प कर लेता है उसमें अमल करने में. फिर तो ये चीज़ें आप कर लेना, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम इसको हम करेंगे आगे. ठीक, यानी कि आप खुद दोनों एक दूसरे की असेसमेंट कर लेना कि हम दोनों में कोई इनमें से कोई कमी तो नहीं रहेगी इन छह क्वालिटीज में से. अच्छा, कोई सवाल है तो पूछ लें. नहीं, क्लियर है सर. अच्छा, अब तक करें ये डायलॉग. हम इस पे थे ना, ताजिर और मुआजिर पे. तो मिसन, आपको एक अपार्टमेंट चाहिए, मिस्टर मुजद्दीद एक प्रॉपर्टी डीलर हैं, आप इनके पास जाएँ और मकान का पता करें. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. आप वो कहें कि मुझे एक मकान चाहिए. ओ उरी तो शक्का शक्का अपार्टमेंट होता है ना, आपको मकान चाहिए वो या अपने और हम उरी ओके उरी तो बैतन मफूल भी ही है ना, मंसूब हो जाएगा. माय बैती माय हाउस होता, बैती माय हाउस होता. उरीदु बैतन. ठीक है, उरीदु बैतन मिन फज़लिक. ओके, कम गुरफतिन. नहीं, आप कहें कि हमारे पास एक अच्छा घर मौजूद है. प्रॉपर्टी लोन ये कहते हैं आगे से. I have a good house. Ladai baitun jayyidun. Ladai ladai
लदई बैतुन जमीलुन या जईदुन, ठीक है जुमला, लेकिन अरबी में होता है बाद में वजन पैदा करने के लिए मुफरत को जमा में कन्वर्ट कर देते हैं, तो हम कहें लदई ना, हम, हमारे पास। जैसे कुरान में भी अक्सर होता है कि हमने नाजिल किया, हमने दिया। अब अल्लाह एक होते हैं लेकिन वो जमा कसी का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, वही चीज़ अरबी में होती है कि लदई ना कहते हैं आप, तो बेहतर है। ठीक है, ठीक लदैना बैतुन हो गया। आप सना इनसे मकान की तफसील पूछें, जैसे मकान के कमरे कितने, इस तरह की चीज़ें। जईदुन। कम गुरफ तुका फी बैतिन। ओके, कम गुरफतन, तकाओ की जरूरत नहीं है इसमें, कम गुरफतन फिल बैत। कम गुरफतन फी बैतिन। फिल भाई थी सलासू। सलासा गुरफिन 3 रूम्स। ओके, आप कहें मैं मकान देखना चाहती हूँ। आई वांट टू, सो उरीदू सी इज नरा, राइट? आई वांट टू सी। सी होता है वो फेर होता है ना, आप यहाँ पे आप इसम इस्तेमाल करें तो बेहतर है, क्योंकि पहले से उरीदू एक फेर लगा हुआ है। आप कहते हैं उरीदू मुशाहदतल बैती, अगर आप फेर लगाना चाहती हैं तो फिर बी में एक हर्फ लगा दें, उरीदू अन आरा। ओके, सो देखने उरीदू देखने का क्या है वर्ड? दो ऑप्शन है, एक यूं कहते हैं उरीदू मुशाहदता, यूं कहते हैं उरीदू अन आरा। ओके, सो उरीदू मुशाहदतन अल्बैतु, मुशाहदतल बैत। ओके मुशाहदतन बैतु। ओके, सो हुना अल्बैतु वो जमील वो तो मिसाना कहेंगे ना, तो अच्छा तफद्दली, आप नहीं हो कहना तफद्दली, यस प्लीज, औरत को हम कहते हैं तफद्दली, यस प्लीज दाखिल हो जाए, तफद्दली तफद्दली उदखुली ओके आज़र बैत। हाँ हिया जमीलतुन। बैतुन फेमिनाइन मुज़क्कर है, बैत मुज़क्कर है। हुआ हुआ जमीलुन। ओके हाजा जमीलुन जिदन बेहतर रहेगा, हाजा जमीलुन जिदन। जब तक आपकी इच्छा होती है हम ये कर लेते हैं, फिर जब इच्छा होगी बताना छोड़ देंगे, आगे कंटिन्यू करें। आप कर दीजिए, मैं भी मैं निकलता हूँ, आपको थोड़ा कब करें आप करते रहना पड़े। ओके, नेक्स्ट इज यहाँ से अल्फाइल वो, सो अतालिबु इज फाइलुन। अल्फाइलु यत यतखद्दमहु फेलुन मबनी अल मालूम للمعلوم निल मालूम, सो अतालिब इज द फेल, यतखद्दमु इज which is preceded by, विच इज प्रिसीडेड। ओके, प्रिसीडेड बाय by फेले मबनी मबनी للمعلوم, मबनी अल मालूम। ऐसा फेल से ये प्रिसीड हुआ है जो हमें मालूम था, जिसका फाइल, ठीक है, जलस तालिबों में फाइल हमें पता है, तो ऐसे फेल को हम कहते हैं फेल मबनी लिल मालूम। ओके अच्छा ओके, सो तालिब सैट डाउन, सो वी नो हु सैट डाउन, सो दैट्स व्हाई फेले मबनी मालूम। सो इलत तालिबु द स्टूडेंट आस्क्ड द क्वेश्चन। नो, स्टूडेंट ने नहीं पूछा, बल्कि स्टूडेंट वाज आस्क, स्टूडेंट से पूछा गया। ओके, स्टूडेंट वाज आस्क्ड, ओके स्टूडेंट वाज आस्क्ड अ क्वेश्चन। बस ये उससे पूछा गया, स्टूडेंट से पूछा गया, अब हमें नहीं पता क्या पूछा गया, ओके, किसने स्टूडेंट पूछा। सो हुना अल
طالبو نائب فاعلين. So طالبو is نائب فاعلين. فاعلين نائب فاعل يتقدمه فعل مبني المجهول. نائب الفاعل ہوتا ہے اس سے پہلے فعل مبنی للمجهول ہوتا ہے، یعنی کہ اگر فاعل ہوگا تو اس سے پہلے فعل مبنی للمعلوم ہوگا، اور اگر نائب الفاعل ہوگا تو اس سے پہلے فعل مبنی للمجهول ہوگا. معلوم سے مراد ہے آپ کو فاعل کا پتہ ہوگا، مجهول سے مراد ہے آپ کو فاعل کا پتہ نہیں ہوگا. اوکے نیکسٹ. ابن الافعال الاتیہ للمجهول. ابنی کا مطلب ہوتا ہے بناؤ، وہ کہہ رہے نیچے دی گئی افعال کو مجهول بناؤ. یہ سب کے سب معلوم ہے، یعنی ان کا فاعل ہمیں پتہ ہوتا ہے، وہ کہہ رہا آپ ان کو مجهول بناؤ تاکہ ان کا فاعل ہمیں نہ پتہ ہو. لاحظ ان الفعل الماضیہ، ان الفعل الماضیہ المبنیہ للمجهول. سو یکسر ما قبل آخره، وہ کہہ رہے غور کریں کہ جو فعل ماضی مبنی للمجهول ہوتا ہے، یکسر ما قبل آخری، اس کے آخر سے پہلے جو بھی ہوتا ہے اس پر کسرہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ فعل ماضی مجھول، ایسا مجھول، مجھول سے مراد ہوتا ہے جس کا آپ کو فائل نہیں پتا، اس کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہے کہ اس کے آخری حرف سے پہلے جو بھی چیز ہوگی اس پہ کسرہ ہوگی. جیسے درا با ہے، اس کا مجھول کیا ہوگا؟ دوری با. تو آخری سے پہلے را ہے، را پہ کسرہ لازمی ہونے چاہیے. سو آ آخری سے پہلے میم ہے، تو میم پہ کسرہ لازمی ہونی چاہیے مجھول میں. یہ چیز وہ آپ کو بتا رہا ہے. یکسرو میں لیکن کسرہ نہیں ہے یہاں پہ، یہ تو لفظ ہے نا، جب فعل میں ہم اس کو استعمال کریں گے اس میں کسرہ ہوگی. یکسرو سے مراد ہوتا ہے کہ اس پر کسرہ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ فعل کے بارے میں بتا رہا ہے کہ جو فعل ہوگا نا، فعل مجھول، اس میں آخری حرف سے پہلے لازمی کسرہ ہونی چاہیے. یکسر ما قبل آخره ویزم کل متحرک قبل قبل نائب. سو اور آخری سے پہلے کسرہ ہونا چاہیے، اور اس کسرہ سے پہلے والے پہ دمہ ہونی چاہیے. جیسے آخری کیا ہے یہاں پہ دیکھیں، باغ با ہے نا آخری، تو با سے پہلے کسرہ لازمی ہونی چاہیے، اور اس کسرہ سے پہلے دمہ لازمی ہونی چاہیے. تو یہ چیز اس نے آپ کو ان دو لائنوں میں بتائی ہے. جیسا کتبہ میں تا پہ کسرہ ہے اور کا پہ دمہ ہے. یہ چیز تمام فعل مجھول میں لازمی ہونی چاہیے کہ پہلے پہ دمہ اور دوسرے پہ کسرہ، یعنی کہ آخری والے سے پہلے پہ کسرہ. ٹھیک ہے، یہ چیز اس نے بتائی ہے. المبنی المعلوم، المبنی للمعلوم، المبنی للمجهول. بس کو معلوم کو مجهول میں کنورٹ کر دیں. ضربا کا مطلب ہے اس نے مارا، اور ضربا ٹھیک ہے، ضربا اس کو مارا. ٹھیک ہے، آگے شریبا ول بیکم شریبا. ٹھیک ہے نیکسٹ. سمیا سمیا. ٹھیک ہے، آپ نیچے والے پہ آ جائیں. ذبح ول بی ذبیحا. ٹھیک ہے. بنسا ہے بنا، اس نے بنایا، ہی کریٹڈ، ہی بلڈ. اس کا بلڈ ہے، بنا ہے یہ. اچھا بلڈ بنا از بنیا. ٹھیک ہے. ولدا از بولیدا. ٹھیک ہے. وجدا وجیدا. شریبا شریبا از سوریبا. ٹھیک ہے. فصلا غسیلا.
अखज़ा उखिज़ा, ठीक है ठीक हफीज़ा इज़ हुफीज़ा, है ठीक अला इज़ सुईला, है ठीक फराआ इज़ खुरिया। है, यानी कि बड़ा आसान तरीका है। पहले पे हमने दम्मा लगा देनी है और दूसरे पे कसरा लगा देनी है, तो मजहूल बन जाएगा। ठीक नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह फिर ये शुरू करेंगे मजहूल का दूसरा मुजारे वाला। जी जी इंशाल्लाह कोई क्वेश्चन? नहीं, ये है तो जजाकल्लाह।